राम राम मेरे सभी भाइयों को। आज सुबह सुबह मैं जैसे ही घर से बाहर आया, मैंने घर से बाहर आकर देखा कि हमारी बहादुर गधड़ी का टायर पंचर हो चुका है। तो हमने खोल लिया था। खोल कर हम निकल लिए दूसरे ट्रैक्टर को लेने के लिए। फिर हमने सीढ़ी बाहर खड़ी करी। फिर हम निकल लिए जामनी पंचर जुड़वाने के लिए। दूसरे ट्रैक्टर में ट्राली में टायर रखकर हम निकल लिए पंचर जुड़वाने के लिए जामनी। फिर हमने पंचर की दुकान पर आकर यहाँ पे टायर नीचे रख दिया। फिर देखिए आप हवा भर के देख रहे हैं। फिर ट्यूब में हवा भरने लगे। फिर हमने भी पूरा ट्यूब में हवा भरवा ली थी। निकल लिए फिर हम घर की ओर टायरों को ट्रैक्टर में रखकर। हमको पता नहीं था कि अचानक टायर पंचर हो जाएगा आज बोनी के समय पर।